But I'm gonna show you my YouTube creators app right now, in which you can clearly see how much earning I have on this channel. वही brands के नाम title में use करके controversy create करना, that is shallow, I feel. उनके कुछ 100k, 200k है and उनके likes are not even 5,000. There are a lot of people who are lactose intolerant. Does that mean कि दूध खराब है? हम बच्चों को दूध पिलाते हैं भाई. I have had like a really big, massive controversy with two female YouTubers. All right, are you guys ready for some tea in today's video? अगर आपने आज चाय नहीं पी है मत पियो, आज बहुत सारी चाय आपको ये वीडियो में मिल जाएगी. बहुत बेकार जोक था. Let's start with the first question. Are the ads which are displayed in the video chosen by YouTube or the creator? All right, I'm just gonna put a lip tint while I answer this question. So basically क्या होता है, I'm gonna insert a screenshot. I'm gonna make it very very easy for you guys to understand. We have an option here to select कि आप हमें कौन से टाइप के ads चाहिए. लैपटॉप पे दिखते हैं तब कैसे चाहिए, अगर आप फोन पे देख रहे हो तो आपको कैसे ads दिखने चाहिए. And generally ये सारे boxes में टिक होता ही है पहले से. अगर हमको कुछ अनटिक करना होता है हम कर सकते हैं, बट आई थिंक मोस्ट ऑफ द यूट्यूबर्स इंक्लूडिंग मी आई कीप सब बॉक्सेज में टिक्स, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एड्स शो हो पाए और ज़्यादा से ज़्यादा टाइप के एड्स शो हो पाए, बिकॉज इन द एंड वी अर्न बिकॉज ऑफ दैट. बट इसके बाद भी आपको स्किपेबल एड दिखाना है, कितने स्किपेबल दिखाने हैं या कितने नॉन स्किपेबल एड्स दिखाने हैं, ये सारा का सारा यूट्यूब डिसाइड करता है. वी डोंट हैव एनी कंट्रोल ऑन इट. सो या ऑल्सो यू आर नॉट गोना डू एनी मेजर मेकअप इन टुडेज वीडियो. आई एम जस्ट गोना कंसील माई अंडर आइज, दैट्स इट. एंड वी गोना ट्राई दिस टिंट ऑन आर चीक्स एज वेल, बिकॉज दिस टिंट लुक्स नाइस ऑन माई लिप्स. तो लेट्स जस्ट do it on our cheeks as well. But उसके पहले और एक question answer कर लेते हैं. Is it always necessary to look pretty and beautiful in front of the camera? I'm not wearing any makeup right now and I'm very confident with my scars, with my dark circles, and I have not even combed my hair. And I'm not wearing any accessories. I'm just wearing earrings. That's it. I'm wearing a normal t-shirt. So no, I don't think it's necessary to always show yourself as put together as you do in other videos. But that doesn't mean ki jo log ye karte hain wo bure hain ya wo fake hain. Unko bas acha lagta hai to be tip top in the videos, and that's totally fine. Some people like both and some people like to be this raw. And I think you don't follow me on my vlogging channel. My vlogging channel is called More Mau. Go give it a follow, because वहाँ पे आप मेरे बाल ऐसे देखोगे, पूरे चंपू बाल. In fact, last vlog में मैंने एक फटा हुआ t-shirt पहना हुआ है, मतलब उसका होल नीचे है. But I wear those t-shirts. I have like pimples in between my brows sometimes, and I don't like when I get a pimple in between my brows. But I've still vlogged when I had those pimples. And people have made a really big propaganda out of it ki oh, YouTubers and Instagram influencers always show their filtered skin. No, people like me who vlog, it's not possible for us to put makeup every day and vlog daily. It's just next to impossible. And there are so many YouTubers who just like come just as they are on camera. So yeah, it's just not necessary. This is a very controversial question, but I have to answer this. So one story or experience related to YouTube that nobody knows. So if I tell you guys this story, YouTube pura blow up ho jayega and there will be such a big controversy about this. Oh my god. I have had like a really big, massive controversy with two female YouTubers. When बहुत पहले की बात है ये, I think when I had just crossed 1 lakh subscribers or so, तो काफ़ी I think एक डेढ़ साल पुरानी बात होगी I think. And yeah, I was betrayed by both of them. That's the reason why I take so much time to trust any girl as my friend, because I have been betrayed by so many girls in my life. मुझे पूरा ऐसा ही मतलब engineering college का flashback आ गया जब मेरे साथ ये हुआ. But that's all. I'm not gonna tell you who these girls were. Do I still talk to them or what is the equation with them? I'm not gonna say anything because मुझे पता है मैं थोड़ा भी बोल दूँ ना आपको पता चल जाएगा कि ये दो YouTubers कौन हैं. Anyways, I have to moisturize my face and for that I have these gels by Mama Earth. Now this is the Mama Earth oil free moisturizer. There are two variants. So the Upton one and the
vitamin C1. I already spoke about the vitamin C1 last month also. I genuinely love it. It's so lightweight, and the plus point is you can use this on your face and your body. So I'm just gonna take this much. My mom also loves it. Like, this is halfway over, so I'm just gonna use this to moisturize my face. Now in summers, our body and our skin needs hydration and that healthy glow. Mama Earth's ultralight gels are oil-free moisturizers, and they also hydrate your skin while retaining your regular pH level, making these moisturizers act as an ultimate refreshment drink for your skin. These are non-sticky and non-greasy. They get absorbed in your skin so quickly. Also, they provide 24 hours of hydration, and they also pass the nail scratch test. There is absolutely no dry patch on my skin. All Mama Earth products are chemical free and are made up with natural ingredients. Now, every time you shop from Mama Earth, they are gonna link your order to a tree that they are gonna plant on your behalf. Aur aise karte karte, they are aiming to plant 1 million trees by 2025. Also, you guys must be already knowing that they have launched their own app for iOS and Android both. Main dono ke link description box mein de dungi. This app is gonna give you early access to their sales, and you can get more discount. Also, don't forget to use my code, which is Mansi2021, which will give you 20% off on their website. But agar aapko kahin aur se purchase karna hai, aap kar sakte ho, because these are available on Amazon, Flipkart and Nykaa. Alright, my skin looks nicely hydrated. Look at that glow. Oh my god. And I'm gonna let the moisturizer sit on my skin for some time. How much money did you ask for your first brand deal? So I remember charging 18 or 20,000 to a brand when I was at 40,000 subscribers. This was my first paid collab. I also started working with Purple, but wo fixed amount pe nahi tha. That was like link click base pe tha kuch. So wo I can't count as paid collab. Ye jo collab ke bare mein baat kar rahi hu, that was my first paid collab, and I charged 18 or 20,000. Okay, the moisturizer has set in. I just feel like concealing my under eyes a little bit. So main pack ka concealer, mera favorite, use kar rahi hu. The next question is about copyright. Ki how does this copyright thing work? Nice question. So basically, आप कोई भी टी सीरीज, करण जौहर, हम जो बॉलीवुड में देखते हैं, हॉलीवुड में देखते हैं, वो सारे म्यूजिक आप यूज नहीं कर सकते हो अपने यूट्यूब पे, बिकॉज दे हैव पुट इन एफर्ट्स एंड दे हैव ऑलरेडी क्लेम्ड इट एज देयर्स, एंड उन्होंने ऑलरेडी ट्रेडमार्क ले लिया है उसका. तो आप वो कॉन्टेंट यूज नहीं कर सकते हो अपने चैनल पे. दे विल गिव यू कॉपी राइट स्ट्राइक और दे विल स्टार्ट अर्निंग द अमाउंट दैट यू आर अर्निंग. दे विल टेक दैट मनी. ठीक है, तो ये एक है. सेकेंड, इफ यू आर यूजिंग अ यूट्यूबर्स कॉन्टेंट, दैट पर्सन कैन ऑल्सो पुट अ कॉपीराइट ऑन योर वीडियो. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर यूजिंग माई वॉइस और माई अनबॉक्सिंग वीडियो और माई मेकअप वीडियो और जो भी है इन योर ऑन योर चैनल, आई कैन पुट अ कॉपीराइट स्ट्राइक ऑन यू. थर्ड थिंग विच हैपन्स, विच इज फॉल्स कॉपीराइट स्ट्राइक्स, विच इज कि मैंने सॉन्ग ऑलरेडी जो यूज़ करा है वो कॉपीराइट फ्री है, बट फिर भी कोई एक थर्ड पार्टी आके बोलती है नहीं ये कॉपीराइट फ्री नहीं है, तो मुझे आपके इस पर स्ट्राइक डालना है. तो ये भी फालतू चीज़ें लोग करते हैं, मेरे साथ भी हो चुका है. तो तब आप डिस्प्यूट कर सकते हो, डिस्प्यूट मतलब काउंटर कर सकते हो उनको कि भाई ये चैनल पे जो भी कंटेंट यूज़ हुआ है या फिर जो भी गाने यूज़ हुए हैं वो कॉपीराइट फ्री ही है. आपको उसके प्रूफ देने पड़ेंगे एंड देन वो डिस्प्यूट आप जीत जाओगे. दो तीन दिन लगता है, कभी कभी एक वीक भी लगता है, बट सॉल्व हो जाता है अगर आप सच बोल रहे हो तो. ऑफकोर्स, सो आई वुड सजेस्ट कि प्लीज आप जो गाने यूज करते हो वो यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी से ही यूज करें. सो यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी का एक यूट्यूब चैनल भी है, तो आप उसको सब्सक्राइब कर लो एंड दे विल, यू कैन जस्ट सी डिफरेंट डिफरेंट सॉन्ग्स दैट दे आर पोस्टिंग. मैंने अब तक तो मैं उधर से ही गाने चूज करती थी. रिसेंटली आई स्टार्टेड यूजिंग एपिडेमिक साउंड्स. एपिडेमिक साउंड्स इज पेड, सो यू हैव टू पे फॉर द सब्सक्रिप्शन एंड आई एम पेइंग फॉर इट एंड आई एम यूजिंग म्यूजिक फ्रॉम देयर नाउ. दैट इज ऑल्सो कॉपीराइट फ्री प्लेटफॉर्म. नेक्स्ट क्वेश्चन इज डैम फनी बट आई कैन टोटली अंडरस्टैंड. इट सेज पेमेंट्स इन कोलैब्स विद ब्रांड्स एंड अदर यूट्यूबर्स, डू यू पे ईच अदर? सो आई रिमेंबर व्हेन आई वॉज लाइक यू गाइज एंड आई वॉज ऑन द अदर साइड ऑफ द कैमरा, आई सॉ अ वीडियो ऑफ बियर बाइसेप्स एंड मोस्टली सेन, द योगा चैलेंज वीडियो इफ आई एम नॉट रॉन्ग, एंड आई वॉज थिंकिंग की हैव दीज पीपल पेड ईच अदर टू कम ऑन ईच अदर्स चैनल, बिकॉज इवन आई यूज्ड टू बी लाइक ओ माई गॉड, लाइक आर दे गोना पे ईच अदर एंड ब्ला ब्ला. बट नाउ दैट आई हैव एंटर्ड द इंडस्ट्री, आई नो दैट समटाइम्स वी थिंक सो इल एंड सो ड्रास्टिक एंड सो
irrational about YouTubers and this whole industry, and ऐसा कुछ होता ही नहीं है सच में. तो ऐसा नहीं होता है, nobody pays nobody. I have not paid any YouTuber, neither has any YouTuber paid me, and मैंने कभी सुना भी नहीं है दूर दूर तक कि किसी YouTuber ने किसी दूसरे YouTuber को बोला है कि पैसे दे तो ही मैं तेरे चैनल पर आऊँगी. ऐसा नहीं होता है. It's just that we cross promote each other, so it's beneficial for each other indirectly. Anyways, next question is a good question. It says, on an average, how many years does it take to build a good position in this industry? I'll tell you, there are so many factors जिसपे ये answer based है, but मुझे लगता है कि 4 साल is enough for you to get at least 50,000 to 60,000 rupees a month fixed income. Minimum you will get that much money every month. अगर आप एक अच्छा कैमरा यूज़ कर रहे हो, आप क्वालिटी कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो, आपने इन्वेस्ट करा है ये बिजनेस में. इट्स नॉट लाइक कि आप एक फ़ोन से वीडियो बना रहे हो. अ लॉट ऑफ पीपल विल बैश मी फॉर दिस कि ओ यू आर टेलिंग पीपल टू बाय कैमराज, यू आर रिच. आई एम नॉट रिच, ओके. आई कम फ्रॉम अ मिडिल क्लास फैमिली. आई स्टिल हैव अ बेडरूम विच आई शेयर विथ माई सिस्टर. आई हैव नेवर स्टेड in a bedroom which is just mine. I stay in a 1 BHK apartment. So I know that it's difficult to invest in a camera, but agar aap vlogging kar rahe ho to aap phone se chal jayega, but agar aap makeup, skin care, comedy sketches aise sare videos bana rahe ho, aur YouTube ki baat kar rahi ho, main Instagram ki baat nahi kar rahi ho, to aapko camera chahiye, because it's a digital world. I will not watch content अगर वो blurry है, जहाँ पे colors ठीक से दिख नहीं रहे. मेकअप ट्यूटोरियल में अगर आपकी स्किन ठीक से दिख ही नहीं रही है तो मैं आपका वीडियो क्यों देखूंगी, राइट? सो या इफ यू आर प्रोड्यूसिंग क्वालिटी कॉन्टेंट, यू आर कंसिस्टेंट. 4 साल अगर आप कंटिन्यूसली वीडियोज डाल रहे हो, क्वालिटी कॉन्टेंट विच लुक्स गुड, विच एड्स वैल्यू टू पीपल्स लाइफ, देन ट्रस्ट मी, यू विल गेट अ गुड पोजिशन इन दिस इंडस्ट्री. एंड आई हैव सीन पीपल गेटिंग फेमस इवन बिफोर दैट. 3 साल में भी हो जाता है, कभी कभी 2 साल में भी होता है, कभी कभी 5 साल लगते हैं, बट मुझे लगता है एटलीस्ट 4 years एंड यू विल बी गुड टू गो, बिकॉज दैट्स माई स्टोरी. नेक्स्ट वीडियो इज ब्रांड कोलेबोरेशन, हाउ डू यू डील विद दैट एंड हाउ मेनी ब्रांड्स डू यू वर्क विद? नाउ ब्रांड कोलेबोरेशन इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ आवर लाइव्स, एंड इट्स फनी हाउ स्टिल इन इंडिया दिस इज नॉट एक्सेप्टेड दैट वेल. पीपल जस्ट स्टार्ट हेटिंग इफ दे सी अ स्पॉन्सर्ड वीडियो, दे विल नॉट इवन वॉच आगे तक, दे विल डिसलाइक एंड लीव. सो ब्रांड कोलेबोरेशंस करना मेरे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है और सारे यूट्यूबर्स के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर लेती हूँ. बिकॉज यूट्यूब क्रिएटर अर्न्स विथ टू थिंग्स. वन इज एडसेंस. एडसेंस मतलब जो एड्स आप देखते हो, वो एड्स देखने के बाद उसके हमें पैसे मिलते हैं, ठीक है. सेकेंड इज ब्रांड कोलेबोरेशन. नाउ एडसेंस से जो पैसे आते हैं, दैट इज नथिंग, एटलीस्ट फॉर मी इट्स एज गुड एज नथिंग. आई एम गोना शो यू which I thought I will never show, but I'm going to show you my YouTube creators app right now, in which you can clearly see how much earning I have on this channel. So More Mau is my second channel, jahan pe almost 50,000 subscribers hai. Before we see the actual dollar amount, I want to show you the views on each of the videos and how well my videos are doing. Last video, which was the wedding video, has 1.2 lakh views. उसके नीचे का इज ऑल्सो 1,98,000, उसके नीचे का 84,000, उसके नीचे का अगेन 1.2 lakhs, उसके नीचे 66, उसके नीचे 64, अगेन 1.4 lakhs, उसके नीचे 1.5 lakhs. आर यू अंडरस्टैंडिंग दैट माई व्यूज आर इन लैक्स? बट नाउ यू गोना गेट शॉक्ड आफ्टर यू सी द अमाउंट दैट आई हैव अर्नड. इट्स $161 इन लास्ट 28 days. कैन यू इमेजिन? आई वेंट टू नेपाल ऑल द वे. मैंने इतनी मेहनत करी है एडिटिंग पे, शूटिंग पे. आई वेंट टू अ डिफरेंट कंट्री फॉर दिस. एंड हाउ मच एम आई अर्निंग? नॉट इवन 14,000. मेरा रेंट उससे ज़्यादा है ये रूम का. सो दिस इज़ वॉट आई एम ट्राइंग टू से, दैट आर इनकम फ्लक्चुएट्स. तो जब आप बोलते हो ना कि इतना ब्रांड डील्स क्यों करना है, इसके लिए करना है, बिकॉज एडसेंस का हमें पता नहीं है कितने पैसे आएंगे. आई हैव स्टिल नॉट अंडरस्टूड यूट्यूब एल्गोरिदम कि इवन आफ्टर डूइंग सो वेल आई एम अर्निंग सो लेस एंड यू कांट डू एनीथिंग अबाउट इट. ब्रांड कोलैबोरेशंस कितने करती हूँ मैं, ये क्वेश्चन था आपका. तो देर आर सर्टन ब्रांड्स जिनके साथ मैं एवरी मंथ काम करती हूँ, एंड आई जस्ट साइन अ कॉन्ट्रैक्ट विद देम फॉर 3 months, 6 months, एंड आई डिसाइड कि मैं उनके साथ एक वीडियो करूंगी या 2 वीडियो करूंगी, क्योंकि उसके लिए उसके बाद मुझे एक अश्योरिटी मिलती है कि 6 महीने के लिए मेरा इनकम फिक्स है ये ब्रांड्स से. एंड कभी कभी क्या होता है कि सम ब्रांड्स जस्ट लाइक वॉन्ट टू वर्क विथ यू वंस अ मंथ, तो वो भी कोलैबोरेशन के मेल्स आते हैं. तो आई हैव टू डिसाइड कि कौन से ब्रांड्स के कौन से प्रोडक्ट्स आई एम गोना यूज, बिकॉज आई कैन यूज हाइलुरोनिक एसिड ऑफ 2 डिफरेंट ब्रांड्स इन द सेम मंथ.
that's just foolish, that nobody does, and I can't just lie about that to you guys. मैं वही दिखाऊंगी जो मैं use करती हूँ. So there are certain products that I am not allowed to use. My dermat has told me not to use. तो मैं वो brands को पहले ही बता देती हूँ. So there are a lot of things that happen before a brand collaboration. I have to write everything down कि मुझे ये week में ये test करना है, ये week में ये test करना है. And I genuinely test out everything and then only talk about it. I feel I need to add some color to my face. I'm not gonna conceal these blemishes. I'm okay with it. I am using this Just Herbs. I think that's what. Yeah, Just Herbs. In the shade. Peachy Coral 02, and I use this on my lips as well. Let's just use it on our skin. I'm using this for the first time. Let's see how it goes. This is how it looks like. Not bad. I mean, not the best, but it's not bad. क्या एक time बाद YouTube से interest खत्म हो जाता है दी as a creator? This is such a deep question. I feel yes. Like when I'll be say 50 years old, I probably will stop doing YouTube, right? I mean, I will be old. I will also be not that relative. मेरे से जो young YouTubers होंगे वो कुछ अलग content बना रहे होंगे and I probably can't do that at that age. So yeah, as a creator, I think, but not now. Like not now. It depends on my age and the mindset I will have at that age, but I am sure it will happen at one point, and which is sad because I don't know then what will I do. Next question, do people buy subscribers like they have fake followers on Instagram? Don't even get me started on people who have Instagram ke fake followers. Oh my god, it just boils my blood. Like हमारे इतने followers नहीं है Instagram पे, and I'm totally okay with it because fake followers होने से अच्छा मेरे कम followers हो, मुझे वो चलेगा, because मेरी engagement बहुत अच्छी है. Like even after having 60,000 almost on Instagram, हमारी engagement जाती है 20,000 या फिर 15,000 likes तक, कभी कभी 10,000 के ऊपर तो likes जाते ही है. But there are few creators जिनको तो tick भी है, मतलब क्या बोलते हैं, वेरिफिकेशन टिक भी है, एंड उनके कुछ 100K 200K है, एंड उनके लाइक्स आर नॉट इवन 5,000, नॉट इवन 50-60 कमेंट्स, एंड आई एम लाइक डूड, लाइक व्हाट इज दिस. कमिंग बैक टू यूट्यूब, आई हैव नॉट हर्ड अबाउट एनीबडी बाइंग यूट्यूब सब्सक्राइबर्स, बिकॉज यूट्यूब पे ये सब कांड करना बहुत डिफिकल्ट है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल ही समझ लो, बिकॉज यूट्यूब डज नॉट अलाउ यू टू डू दैट. हाउएवर, यू नेवर नो. You know, you never know who's done it and if people are still doing it. But jitna Instagram pe log karte hai, utna YouTube pe mujhe nahi lagta, na hi maine kabhi suna hai. So yeah, I am loving the vibe of today's video. I'm literally in my pajamas and I'm just answering your questions. I feel like, you know, I'm talking to my friends or my little sisters. It's just amazing. Next question is very nice. Can you talk about the toxicity in this industry if there is any? Okay, that's a deep question, and I feel that there are certain toxic things going on in the industry right now, from past few months, not right now. So there are two things which are bothering me a lot. First is that Indian audience is just not normalizing sponsorships, not normalizing the fact that trying products and showing it to the people is not a crime. You know, like I'm sure that after I showed a sponsored product in today's video, half the people have left the video. They are not even watching this right now because unko lagta hai ki hum zyada products ek mahine mein try hi nahi kar sakte. Bhai, hum kar sakte because hamara job hi wo hai, hamare life mein aur kuch karne ke liye hai nahi. Trying out products is my job. Just like how you go to a 9-to-5 job, just like how you go to school, this is my job. And I will give you a very simple example to just simplify things for you guys. Wow, simple example to simplify. We are like newspapers. ठीक है, आप जब newspaper पढ़ते हो, there are like 1,000 news, 100 news in a newspaper, and आप सारे news पढ़ते हो, उसमें से आपको कौन सी news आपको लगता है सच्ची है या फिर कौन सी news आपको लगता है beneficial है, ये आप अपना दिमाग use करके करते हो, right? That doesn't mean the newspaper is bad. Newspaper का वो काम है कि 100 news छपवाएं. Same thing is with us.
इट्स आर जॉब टू ट्राई आउट से 5 प्रोडक्ट्स अ मंथ. उसमें से आप सिलेक्ट करो कि आपको इस प्रोडक्ट की जरूरत है या नहीं है. इफ ऐसी कोई ऐसा कोई प्रोडक्ट है जिसकी जरूरत आपको नहीं है, या फिर ऐसा प्रोडक्ट है जो आपको लगता है नो यार आई डोंट लाइक दिस प्रोडक्ट, इट्स नॉट मेड फॉर मी, ठीक है, आप लेट इट बी नॉर्मल, लाइक इट्स ओके इफ दैट पर्सन इज टॉकिंग अबाउट इट. आप वो पार्ट स्किप करके आगे का पार्ट देख लो. So people are not ready to accept that thing which I feel is very very toxic. Second thing which is toxic is YouTubers talking shit about brands. I feel it's extremely toxic to talk about any brand because hum kaun hote hai yaar, hum kaun hote hai ye sab karne wale. I'll tell you one thing, ek common sense ki baat hai, jaise Mridul ka ek brand hai, Hailey ka ek brand hai, Nidhi Katyar has an amazing brand Cuffs and Lashes. Ye logo ko main dekhti hu, they work day in and day out for their brand and inka brand fir bhi abhi entry level pe. दे आर नॉट ऑन ऑल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, ठीक है, फिर भी उनका काम इतना हेक्टिक होता है, मैं देख रही हूँ वो लोग को दिन रात काम करते हुए. इमेजिन जो ब्रांड्स इनके भी ऊपर है जो सारे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, नाइका, दे हैव देयर ओन वेबसाइट्स, एप्स. इमेजिन हाउ मच वर्क, हाउ मच ऑफ मैन पावर, हाउ मच ऑफ स्ट्रैटेजी मस्ट बी गोइंग बिहाइंड फॉर्मुलेटिंग दैट वन प्रोडक्ट. एंड दे हैव अ मल्टीपल रेंज ऑफ मल्टीपल प्रोडक्ट्स. वी आर नोबडी टू टेल कि ये ब्रांड शिट है, ये ब्रांड तो ऐसा है, ये तो ब्रांड एकदम गया हुआ है. ठीक है, यू डोंट लाइक अ प्रोडक्ट, यू गिव दैट ऑनेस्ट रिव्यू, दैट्स आर जॉब, डू दैट. बट मेकिंग अ वीडियो जस्ट टू बैश अ ब्रांड, दैट्स बियॉन्ड मी, दैट आई फील इज रियली टॉक्सिक एंड रियली रियली मीन, बिकॉज वी डोंट नो केमिस्ट्री, वी डोंट अंडरस्टैंड हाउ प्रोडक्ट्स आर मेड, वी आर नॉट साइंटिस्ट्स. जो भी हम बोलते हैं वो हम गूगल पे रिसर्च करके, मतलब गूगल का रिसर्च, लेट्स नॉट टॉक अबाउट इट बिकॉज हमको जब हेडेक भी होता है तभी भी गूगल कभी कभी बोल सकता है आपको कैंसर है. वी नो दैट हाउ एक्सट्रीम गूगल कैन बी. सो जस्ट बिकॉज यू रेड मल्टीपल आर्टिकल्स ऑन गूगल दैट डजंट मीन आपने रिसर्च करा हुआ है. रिसर्च करना गूगल पे और एक्चुअल में केमिस्ट्री पढ़ना, साइंटिस्ट होके प्रोडक्ट्स को बनाना इज अ डिफरेंट थिंग. सो आई एम इन नो प्लेस टू बैश एनी प्रोडक्ट, एनी ब्रांड at this point and not even when I will have 10 lakh subscribers. If you want to talk about your experience with the products, I can still understand ki aapne ek genuine review diya hai, wo barabar hai. If you don't like something, you say it out loud. But अलग से उसके लिए वीडियो बनाना, वही ब्रांड्स के नाम टाइटल में यूज करके कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करना, दैट इज shallow, I feel. That is why if you see me, I have never made a video of anti-hauls or products I hate or products I regret buying. All of these videos I have never made and I will never make. अगर कोई ब्रांड के बारे में या प्रोडक्ट के बारे में यूज करते करते अगर मुझे लगा कि अच्छा नहीं है तो मैं तब मुंह पे बोल दूंगी कि यार अच्छा नहीं लगा, बट वापस मैं एक वीडियो बना के उसको वापस बैश नहीं करूंगी. आई विल जस्ट सिंपली नॉट टॉक अबाउट दैट प्रोडक्ट, दैट्स जस्ट हु आई एम. द प्रोडक्ट विच ब्रोक मी आउट सिवियरली इन नवंबर, मैंने अब तक वो प्रोडक्ट के बारे में बात नहीं करी और ना ही मैं कभी करूंगी. पीपल ऑलवेज मैसेज मी कि मानसी प्लीज टॉक अबाउट दैट स्क्रब जिसको जिसकी वजह से आपको एलर्जी हुई या जो हुआ, वो मुझे हुआ, दैट्स माई फॉल्ट. देर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु आर लैक्टोज इंटॉलरेंट, डज दैट मीन कि दूध खराब है? हम बच्चों को दूध पिलाते हैं भाई, तो दूध तो खराब नहीं है, इट्स जस्ट दैट शी इज इंटॉलरेंट. तो अगर प्रोडक्ट मुझ पर काम नहीं करा है तो प्रॉबेबली इज दैट कि मेरे स्किन के केमिस्ट्री के साथ वो प्रोडक्ट अच्छे से नहीं काम करा, एंड दैट्स ओके. नॉट एवरीबडी इज गोना लाइक एवरीथिंग. सो जस्ट मैन्युपुलेटिंग अ ब्रांड्स और अ प्रोडक्ट्स इमेज वेन यू हैव लाइक लैक्स ऑफ पीपल वॉचिंग यू इज जस्ट नॉट राइट. Next question is, your opinion about the products is honest or is it just to promote the brand? देखो, in the end, तुम्हें मुझे trust करना है कि नहीं करना है ये आप पे. मैं आपको अगर चिल्ला चिल्ला के खून निकाल के भी बोलूँ कि भाई मैं टेस्ट करती हूँ प्रोडक्ट्स, आई टेस्ट आउट प्रोडक्ट्स, प्लीज ट्रस्ट मी, बट अगर आपको नहीं मुझे ट्रस्ट करना है तो आप कभी नहीं करोगे, बट अगर आपको मुझे करना है तो आप डेफिनेटली करोगे एंड यू विल नॉट नीड माई एक्सप्लेनेशन फॉर दैट. सो ऑलवेज ट्रस्ट योर गट इफ यू कैन ट्रस्ट दिस क्रिएटर विच यू आर वॉचिंग, एंड ऑलवेज ट्रस्ट दोज पीपल एंड बाय प्रोडक्ट्स ऑन देयर रिकमेंडेशन, बिकॉज आई एम स्टिल अ यूट्यूब वॉचर. इज दैट इवन अ वर्ड? आई डोंट नो, बट आई स्टिल वॉच यूट्यूब, आई एम स्टिल अ कंज्यूमर, राइट, इवन आफ्टर आई हैव बिकम अ क्रिएटर. अभी मुझे डायसन का स्ट्रेटनर लेना था तो मैंने कितने सारे वीडियोज देखे हैं. हाफ द इंडियन क्रिएटर्स हैव प्रमोटेड इट
बट स्टिल टू गिव यू अ बैक स्टोरी इफ यू आर न्यू हियर इन नवंबर लास्ट ईयर माय स्किन ब्रोक आउट बिकॉज आई वाज टेस्टिंग आउट अ स्क्रब फ्रॉम अ रियली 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 बिग ब्रांड एंड इट्स नॉट एन इंडियन ब्रांड एंड इट ब्रोक मी आउट इवन व्हेन इट वाज नॉट अ पेड कोलैब इट वाज जस्ट इन माय पीआर एंड आई वांटेड टू टेस्ट इट आउट बिकॉज बहुत हाइप था वो प्रोडक्ट के बारे में तो मैंने उसको टेस्ट आउट करा एंड माई स्किन वेंट फॉर अ टॉस एंड इसका प्रूफ देने की मुझे ज़रूरत नहीं है बिकॉज वो तब से जब मैंने यूट्यूब वीडियोज़ बनाए हैं उसमें आपको क्लियरली दिख रहा है मेरी स्किन कितनी सफ़र कर रही है आई हैड टू गो टू अ डर्मेट आई हैड टू स्पेंड सो मच मनी ऑन द विजिट्स एंड नाउ माई स्किन इज़ बेटर एंड बट स्टिल आई एम सफरिंग फ्रॉम द सेम स्कार्स सो या आई कांट गिव यू मोर प्रूफ्स आई रेस्ट माई केस Do you see yourself doing YouTube videos 10-15 years down the line as a career? Lots of love. Thank you for the question. Yes, I do see myself creating content at least till the age of 40. So I see Sejal Kumar and I started watching her when she used to make her Sarojini Nagar hauls and her vlogs with Mohak and all of that. Let me know who are from that era. But now that she has grown and her content has definitely changed to another level but I still watch it because she has grown as a person but she gets a lot of hate because of it ki you don't make those videos anymore why will she because she has changed abhi for example if I get married in next 5 years my content is gonna change probably my content is gonna be about pregnancy my content is gonna be about marriage my content is my vlogs are gonna be with my husband with my in-laws with my dog I will stop doing a lot of videos which I used to do pehle तो ये सब भी लोगों को हमेशा पता होना चाहिए एंड दे हैव टू बी मोर एक्सेप्टिंग बिकॉज व्हेन अ यूट्यूबर ग्रोज इन फ्रंट ऑफ लाइक लैक्स ऑफ पीपल देयर इज अ लॉट ऑफ प्रेशर ऑन अस नेक्स्ट क्वेश्चन इज डू यू स्टिल गेट पेड फॉर प्रीवियस वीडियोज इफ येस देन हाउ मेनी टाइम्स प्लीज एक्सप्लेन हाउ इट वर्क्स It's very, very, very complicated to make you understand how AdSense and YouTube works. मुझे अब तक पता नहीं है ठीक से बट जितना मैंने समझा है चार साल में I'm trying to explain as much as I can. So क्या होता है when you put out any content on your channel, no matter कितने साल तक वो उधर है अगर लोग उसको देख रहे हैं अगर मैंने चार साल पुराना वीडियो आज भी कोई देख रहा है और उस पर एड प्ले हो रही है तो उसका पैसा काउंट किया जाएगा ऑल्सो एडसेंस का पैसा 22nd को आता है इट्स नॉट लाइक मंथ के स्टार्ट में आता है जैसे 9 to 5 का जो सैलरी मिलता है हमें 21st को एडसेंस से मेल आती है 22nd 23rd को वो अकाउंट में ट्रांसफर होता है वायर ट्रांसफर सो एवरी 21st को बेसिकली द साइकिल एंड्स तो ऐसा नहीं है कि अगर मैंने मई में 5 वीडियो प्रोड्यूस करे तो मुझे सिर्फ वो 5 वीडियो के ही पैसे मिलेंगे जून में ऐसा नहीं है मई में जितने लोगों ने जितने वीडियोस देखे वो कभी भी पोस्ट करे हो और अगर उस पर एड प्ले करी है तो उसका पैसा मुझे नेक्स्ट मंथ में मिलेगा 21st को ठीक है आई होप दैट एक्सप्लेन्स योर डाउट ओके गाइज दैट इज इट फॉर टुडेज वीडियो आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड इट वॉज सो मच फन फॉर मी टू फिल्म दिस काइंड ऑफ अ वीडियो आई लव चैटी वीडियोज एंड आई लव वेन आई जस्ट टॉक टू यू गाइज देर इज नो फिल्टर नथिंग एंड आई सी यू इन माई नेक्स्ट वन अंटिल देन स्टे पॉजिटिव एंड स्टे हैप्पी बाय बाय